नमस्ते दोस्तों, आज हम पंजाब के गांव सुखानंद में लवप्रीत भाई के पास आए हैं। आज आपके लिए बहुत अच्छी गाय लेकर हाजिर हुए हैं। ये गाय HF नस्ल की है। इसके 15 दिन वियाने में बाकी है। इसका दाम 1,10,000 रुपये है। ऐसी गाय पंजाब में भी कभी कभार ही मिलती है। आप इसके चलने के अंदाज से पता कर सकते हैं कि जैसी गाय ही मेला जीतती है। शायद वीडियो में गाय छोटी लग रही हो, पर असल में आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। लवप्रीत भाई का नंबर है 98,729,57,848। लवप्रीत भाई के पास और भी ऐसी गाय बिक्री के लिए उपलब्ध है। हम